दोस्तों ये एक वो मच्छरों के लिए जो होता है वो उसको मैंने अपग्रेड करने के लिए इसको ओपन किया। इसको अपग्रेड इस तरह होगा कि इसका जो बैटरी इसकी जो ख़त्म हो चुकी है, बैटरी में दम नहीं है, तो मैं इसको बिजली के साथ अटैच ये इसकी मेरे जहन में एक आइडिया है कि मैंने इसको ना अब USB पे इसको कन्वर्ट करना है और इसकी जो बैटरी है उसको चेंज करके इसकी जगह रिचार्जेबल सेल लगाना है। तो इंशाल्लाह करना उम्मीद है मेरी ये कोशिश कामयाब होगी। मैंने सेटअप कर लिया हुआ है, तो अभी मैं इसको चेक करता हूँ, देखता हूँ। मेरा रेंज ये है कि मैं इसको मोबाइल चार्जर के साथ इसको चार्ज करूँ और इसके अंदर रिचार्जेबल सेल एडजस्ट कर लूँ और USB के ज़रिए ये मेरे लिए चलेगा। तो इलेक्ट्रिक का जो फंक्शन है बैटरी जो है ना, मेन जो ये बैटरी है ये अच्छी नहीं है, ये जल्दी खत्म हो जाएगी। तो मैं इसका पूरा जो सिस्टम है खत्म करके दोबारा इसको एडजस्ट नए तरीके से फाइनल दोस्तों हम इसको फाइनल करने में सर्किट मैंने जोड़ लिया। ये मैंने सर्किट बना लिया है, तैयार कर लिया है सर्किट को मैंने USB ये इसका रिचार्जेबल सेल मैंने एडजस्ट कर लिया। तो इसको अब ये यहाँ पे जो है ना ये USB मोबाइल चार्जर लगेगा और ये सेल चार्ज होगा और ये जो है ना इसको करंट सेल की फीडिंग होगी। इलेक्ट्रिक का कनेक्शन वहीं कर दिया है और ये इधर तो फाइनल दोस्तों हमारा ये तैयार हो गया। ये ऑन कर लिया, ये आप देखें लाइट ग्लो कर रही है। लाइट ऑफ कर दें आप, शक ये ऑफ हो गई और ये हमारा छिक्का ये पहले से बहुत ताकतवर और ज़बरदस्त परफॉर्मेंस इसकी है। ये क्योंकि इसमें से जो बैटरी थी वो मैंने बिल्कुल ही वो हल्की सी थी, आम सी थी, वो निकाल दी है और इसके अंदर एक नहायत ही ताकतवर जो है रिचार्जेबल सेल लगा दिया, साथ एक सर्किट लगा दिया। ये आप सर्किट भी देख लें। अब इसको मैं USB के साथ चार्ज चेक करता हूँ मैं कि ये चार्जिंग कर रहा है कि नहीं कर रहा। ये USB की पिन है चार्जर और ये लें जी, बहुत खूबसूरती के साथ ये चार्ज होना शुरू हो गया सेल। और इस सर्किट में ये प्रोटेक्शन है कि ये चार्ज होने के बाद ये इसको चार्जिंग देना बंद कर देगा ताकि सेल सेफ रहे। तो इस तरह ये हमारी ये जो क्वालिटी है पहले से बहुत बेहतरीन हो गई है। और सबसे बड़ी बात यह है कि बिजली डायरेक्ट बिजली लगाने से जो शॉर्ट सर्किट का ख़तरा वो ख़त्म हो गया है। इसको हमने आम चार्जर के ऊपर इसको चार्ज करना शुरू कर दिया है
और इसकी जो लाइफ है वो भी बढ़ गई है। तो इस तरह जो है ना ये तजुर्बा जो एक्सपेरिमेंट है ये बहुत कामयाब रहा है हमारा। ये देखें ये, और इसमें बहुत ज़बरदस्त यानी कि वो इलेक्ट्रिक करंट आ चुका हुआ है। और इसको हम इधर से ऑफ़ करते हैं या ऑन करते हैं तो लाइट भी चलेगी ऑफ, ठीक है। और इधर से हम इसको अब ऑफ़ कर देते हैं ये। अब तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। शुक्रिया।